हेलो ब्यूटीफुल पीपल, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल एंड नमस्ते। आज हम ढूंढेंगे खिलौने इन पौधों में। देखते हैं कि हमें क्या कुछ मिलता है। इस पौधे में तो कुछ भी नहीं दिख रहा। नेक्स्ट ये वाला पौधा, कुछ भी नहीं। ये छोटू पौधा है, लगता है इसमें कुछ होगा। नहीं, इसमें कुछ नहीं। ओह वाओ, ये तो कोई पानी वाला नल है। कितना प्यारा लग रहा है, पानी टपक रहा है। अच्छा, तो अब हम इस पौधे में देख रहे हैं। ये पौधा कुछ अच्छा लग रहा है, बड़ा सारा पौधा है, इसमें तो कुछ होना चाहिए। देखते हैं कुछ मिलता है कि नहीं। ओह यस, यहाँ कुछ है, नजर तो आ रहा है। इसे जरा करीब करें कैमरामैन प्लीज। ये अच्छा है। ओह वाओ, इसे हम बास्केट में कलेक्ट कर लेते हैं और फिर बाद में अनबॉक्स करेंगे। देखते हैं क्या है इसमें। लेट्स सी, इसमें कोई खिलौना है कि नहीं। अभी तक तो कुछ नहीं नजर आ रहा पत्ते पे। ओह यस, यहाँ कुछ है। इट सीम्स लाइक इट्स अ पुलिस कार। वाओ, इसे भी हमने बास्केट में कलेक्ट कर लिया। अब हम बढ़ते हैं आगे की जानेब। इसमें भी कुछ नहीं है। ये पौधा लोकार्ड का लग रहा है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। और यहाँ ये भी वैसे ही पौधा है जैसे पुलिस कार वाला था, या शायद डिफरेंट। ओ यस, इधर इधर भी कुछ है। ये तो कोई कलरफुल से मिनी डंप ट्रक टाइप लग रहे हैं। वेल, इनको भी बाद में अनबॉक्स करेंगे तो पता चलेगा कैसे हैं। नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड। आगे हमें पुलिस कार मिल गई है और एक हमें पता नहीं क्या था उसमें, वो बाद में देखेंगे। और जी, ओ यस, यहाँ एक और पैकेट मिला हमें टॉयज का। ये जी हम बास्केट में डाल देंगे। छोटे छोटे ये भी कोई कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स हैं। आगे, अरे वाह, यहाँ तो पौधों को पानी लगाया जा रहा है। आगे देखते हैं हमें कौन कौन से खिलौने मिलते हैं। ये पौधा, इसमें कुछ शायद हो। ओ वाओ, ब्यूटीफुल। ये नेक्स्ट, नहीं, लुकआउट का तो ये पौधा है, वो फिर किसी और चीज का था। ओह यस, वी फाउंड समथिंग। इसे हम कलेक्ट कर लेंगे। यस, ये कोई क्रेन लग रही थी। वाइट फ्लावर्स, ब्यूटीफुल। वाओ, इन प्लांट्स में तो कुछ नहीं है, नजर आ रहा है, लेकिन ये पौधे प्यारे लग रहे हैं, छोटे छोटे। आगे जी जा रहे हैं हम। इस पौधे में ज़रूर कुछ होगा और ये खुद भी प्यारा लग रहा है। कटिंग भी अच्छी है इसकी। देखते हैं आगे बढ़ के कि इसके अंदर कुछ छुपा हुआ है कि नहीं। ज़रूर यहाँ कुछ होगा। ओह नो, यहाँ भी कुछ नहीं है इसके अंदर। यस, इधर हो सकता है। ओह यस, यहाँ भी कोई खिलौना छुपा हुआ है। लेट्स सी। वाओ, ब्यूटीफुल, डिफरेंट कलर्स। इसको भी बाद में देखते हैं। बॉलिंग गेम। वाओ, ये थोड़ा अलग सा प्लांट है, अच्छा लग रहा है। देख गया हमें, इसमें भी कुछ छुपा हुआ है। और ये तो दूर से ही पता चल रहा है कि ये तो एक पुलिस कार है। इसे भी हम बास्केट में कलेक्ट कर लेते हैं और बाद में अनबॉक्सिंग टाइम देखेंगे कि कैसी है। वाओ, अब हम चलते हैं और पौधों की तरफ और यहाँ देखते। ओह यस, यहाँ कुछ दिखा हमें तो जी, यहाँ तो कुछ है। ओह वाओ, समथिंग बिग। लेट्स सी व्हाट इट इज। उठाओ जी, बकेट में कलेक्ट करो जी। ओह वाओ, इट इज अ फायर ट्रक। वेरी नाइस। आगे क्या है इस पौधे में? कुछ और होगा? नहीं, ये पौधा अच्छा लग रहा है।
अच्छा जी, नाइस प्लांट्स। नाउ लेट्स सी कि हमें क्या कुछ मिला है। अनबॉक्सिंग करते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8। अब जी अनबॉक्सिंग स्टार्ट कर रहे हैं हम और देखते हैं कि इसमें क्या है। वाओ, ज़बरदस्त, कैसी ज़बरदस्त जीप है ना। इसके ये दो कलर भी बहुत ज़बरदस्त है। वाइब्रेंट सी जीप है जी, ज़बरदस्त, हाउ कूल। नेक्स्ट अनरैप करते हैं जी। ज़बरदस्त, अच्छा लग रहा है ये टॉय भी। ओके, जल्दी से निकालो, हमें देखना है कैसा है। गुड जॉब, फाइनली ये हमारे पास आ गया। ओह वाओ, हाउ अमेजिंग इज दिस क्रेन। ज़बरदस्त जी, ज़बरदस्त है जी। अब देखते हैं कि ये फायर ट्रक कैसा है। अनरैप कर रहे हैं हम। वाओ, जल्दी करो जी, निकालो भी, निकाले निकाले निकाले, थैंक यू। ये जी, वाओ ज़बरदस्त, क्या ज़बरदस्त फायर ट्रक है, क्या बात है, बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही खूबसूरत है। अब आई बारी पुलिस का कि इसको देखते हैं। वाओ, अच्छी है, मज़े किए मज़े किए, गुड। ओह वाओ, दीज ब्यूटीफुल मिनी डम ट्रक, क्यूट, ये बहुत क्यूट है। ये पिंक और स्काई ब्लू, वाओ, प्यारा है बहुत। अब हम इन कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स को खोल रहे हैं। जल्दी खोलें और हम दिखाएं कि ये कितने छोटे छोटे क्यूट से हैं। क्या नाम होता है इनका? कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स। और ये डंप ट्रक है, अच्छा है, ज़बरदस्त। और इसको शायद मिक्सर ट्रक बोलते हैं, कुछ ऐसा होता है ये, ज़बरदस्त। नाउ वी हैव अनदर पुलिस कार। इसको देखते हैं कि ये कैसी है। कोई नेवी ब्लू कलर इसका लग रहा है, अच्छी है। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, दिस बॉलिंग गेम। अच्छा जी, अनबॉक्सिंग तो ऑलमोस्ट हो गई हमारी ख़त्म। अगर आपको ऐसी और वीडियोस देखनी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। I will be grateful to you people, and thank you so much for watching this video. Stay tuned for more videos. Goodbye. Namaste. Sat Sri Akal. Allah Hafiz. पिंक कलर की बॉटल आ गई जी, और ये ब्लू कलर की, और द लास्ट वन येलो। बाय बाय।